Hello my little learners, how are you all? Hope you all are well. So today we are having मैम आज बहुत रिलैक्सड है. क्यों? क्योंकि आज हमारा लास्ट अल्फ़ाबेट है. यस, फाइनली वी आर हेयर. क्योंकि हमारा लास्ट अल्फ़ाबेट है, दैट मीन्स हमारी A to Z भी फिनिश. ओके, सो लेट्स स्टार्ट वेरी फास्ट क्योंकि मैम को बहुत जल्दी है ख़त्म कराने की. नहीं, ऐसा कुछ नहीं है. वी आर गोइंग टू डू इट स्लोली क्योंकि आपको लर्न करना है इसलिए. सो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट, मतलब विद द लास्ट अल्फ़ाबेट, दैट इज मिस्टर जेड. तो जेड आपका बिगर वन और ये आपका छोटू वन. देयर इज नो डिफरेंस. कैन यू नोट? कोई भी कर सकता है डिफरेंस में? नहीं, बस इसमें एक डिफरेंस है, वो है लाइन्स का. दैट वी आर गोइंग टू यूज ब्लू लाइन्स इंस्टेड ऑफ 3 lines. Okay, means 2 lines instead of 3 lines. Okay, let's talk about the sound. अगर ये डॉट ना हो तो क्या होगा? ये कौन सा लेटर होगा, मतलब कौन सा अक्षर होगा, स्वर मतलब वर्ण होगा. सॉरी, जग होता है. अगर ये डॉट आ जाए फिर ज, क्या बन गया? ज. तो जेड की साउंड क्या होती है? नॉट ज. जेड की साउंड होती है ज. बोलते हैं ना, जैसे बज की साउंड आती है, लाइक दैट, जब. ठीक है. जेड फॉर जिप, ज जिप. जेड फॉर जू, जू. जेड फॉर जिब्रा, जिब्रा. ओके, सो ये हो गई आपकी ज. लाइक होता है ना, मॉस्किटो होता है ईयर्स में, साउंड आती है. कैसी आती है? बस की साउंड आती है. सो दैट इज ओके. सो यू हैव टू मेक साउंड लाइक. ठीक है, ज. ये हो गया साउंड. लेट्स मूव ऑन टू द फॉर्मेशन नाउ टू द पेज नंबर 56. मेंशन द डेट एंड लुक एट द zebra. This is Z says zebra, Z says zebra. So how we are going to make it? Sleeping, slanting, sleeping. One more time. Sleeping, slanting, sleeping. Sleeping, slanting, sleeping. कितना इजी है ना. मैम को तो बहुत मज़ा आता है इसे मेक करने में. ओके, अब डॉट्स पे तो 4 डॉट्स आपको मेक करनी है लाइक दिस. स्लीपिंग, स्लैंटिंग, स्लीपिंग. एंड फॉर नाउ बच्चाज, हाउ सम ऑफ यू मेक इट, लेट मी टेल यू. आप क्या करते हो? आप ऐसे बनाते हो. सॉरी, आप ऐसे बनाते हो. दिस इज नॉट ज. ये तो पता नहीं क्या बन गया. ओके, हाउ वी आर गोइंग टू मेक इट? स्टेप 1, स्लीपिंग. हमें कनेक्ट करना है डॉट्स को. स्लीपिंग बना दी. अब जो सेकंड डॉट है उसको थर्ड डॉट के पास लाओगे ऐसे, स्लैंटिंग. जो थर्ड डॉट है उसको फोर्थ डॉट पे लाओगे, बन गया ज. सो दिस इज ज, zebra. एंड मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पेज, वी हैव टू डू द सेम on it, on this also, like how sleeping, standing, sorry, slanting, sleeping. One more time. Sleeping, slanting, sleeping. So this is yours, Mr. Z, and you have to complete it. बस बाय. नो, अभी राइमिंग करनी है क्योंकि आज हमारे लेटर्स फिनिश हो गए. ठीक है. So let's start with the very first alphabet. फटाफट से करेंगे one time. One time ma'am, one time ma'am. Okay? So get ready. Abacada. Repeat after me. Ma'am one line बोलेगी, you have to do the same. Okay? So ma'am भूल गई. Okay. Abacada. F-G-H. I-J-K-L. M-N. ओप क्व र स च अ व व कस्य ज. हो गया. अब आप क्या करोगे? आप इसको रिवाइज करोगे. मैम इतनी रिपीट नहीं करा सकती. ओके, अब आपको रिपीट करना है, रिवाइज करना है और मैम को वीडियो शूट करके सेंड करनी है और पिक्चर्स ऑफ योर असाइनमेंट्स टू. ठीक है. I will meet you in the next class. Thank you so much क्योंकि आपने पेशेंस दिखाया, उसकी वजह से हमारे A to Z complete हो. So we'll meet you in the next class. Doodles, have a great day.